अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं मोहम्मद ज़िशान और आप देख रहे हैं अर्ज़ टीवी यूट्यूब चैनल। जी नाज़रीन, तो आज हम आपको दिखाएंगे कॉइन ऑपरेटेड वाशिंग मशीन। वीडियो देखकर आप समझ ही गए होंगे कि किस तरीके से जो है वो कॉइन ऑपरेटिंग वाशिंग मशीन हम आपको विज़िट उसका करवा रहे हैं। तो जी नाज़रीन, ये आप देख सकते हैं, सबसे पहले हमने इसमें जो कपड़े डालने हैं, जो भी आपने वाश करना है, कपड़े हैं, छोटा कंबल है, जो भी चीज़ें हैं आपकी, वो सबसे पहले आपने इस मशीन के अंदर डालने हैं। उसके बाद इसको बंद कर देना है। उसके बाद जो फर्दर आपने नेक्स्ट स्टेप करना है, उसमें 1 दिरहम डालना है। ठीक है जी, ये हम इसके अंदर 1 दिरहम डाल रहे हैं और जैसे ही डाला है और ये उसने बता दिया है कि 1 दिरहम है। उसके बाद ये 20 सेकंड का जो है वो टाइम आउट जो है वो चलना शुरू हो गया। इस तरह से ये है कि इसके अंदर आप 1 दिरहम भी डाल सकते हैं, 2 दिरहम, 3 दिरहम तक डाल सकते हैं। उसका टाइम होता है 1 दिरहम में आप तकरीबन 25 एक मिनट आपके जो हैं वो कपड़े वाश करेगी। उसके बाद ये आ गया है जी, यहाँ पे आपने अपनी सर्फ़ वगैरह डालनी है। ये हम इसके अंदर अब जो है वो सर्फ़ डाल रहे हैं। तो जितनी इसकी मिक़दार है आपके कपड़ों की, उस लिहाज से या जितना आपको रिक्वायर्ड है वो सर्फ़ डाल देंगे। देख सकते हैं दूसरी साइड से आने से जो है पानी वो वाशिंग मशीन के अंदर जा रहा है। इसमें हर चीज़ ऑटोमेटिक है। सिर्फ़ और सिर्फ आपने कपड़े डालने हैं, उसको बंद कर देना उसके ढक्कन को, और उसके बाद जो है आपने उसके अंदर 1 दिरहम डाल देना है और आपने सर्फ़ वगैरह डाल देना है। बाकी ये है कि ये वाश भी करेगी, पानी भी ख़ुद अंदर लेके जाएगी। ठीक है जी, ये आप देख सकते हैं कि अभी तक जो हमारे सर्फ़ है उस तरफ पानी नहीं गया, दूसरी साइड से पानी जो है वो अंदर जा रहा है। तो इस तरीके से जो है ये कपड़े वाश भी करेगी, उसको स्पिनर भी करेगी और ज़बरदस्त किस्म के जो है वो कपड़े वाश करती है। अब ये 25 मिनट का टाइम जो है वो स्टार्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं ये 25 मिनट तक जो है वो कपड़े वाश करेगी और उसके बाद जो है उनको स्पिनर भी करेगी। 25 मिनट के अंदर अंदर ही इसके अंदर पानी भी डलेगा, ऑटोमेटिक पानी निकलेगा भी। ठीक है, अब जो है वो आप देख सकते हैं वाशिंग मशीन चल चुकी है। 1 मिनट जो है हमारा वो हो चुका है। अभी हम दोबारा ढक्कन खोलेंगे तो आप देखेंगे कि जो है सर्फ़ वो भी पानी के अंदर, वाशिंग मशीन के अंदर जा चुकी होगी। वो देख सकते हैं दूसरी साइड से सर्फ़ वाले खाने में भी पानी आ रहा है। सर्फ़ जो है वो सारी पानी के साथ बह कर जो है वो वाशिंग मशीन के अंदर चली गई है। और अब ये जो है वो कपड़े, वो मशीन घूम रही है, कपड़े जो हैं वो वॉश हो रहे हैं। अब इसका टाइम 25 मिनट्स है। इसको आप 2 कॉइन डाल के ये तकरीबन 35 से 40 मिनट हो जाएगा। 3 डालेंगे तो मैक्सिमम ये तकरीबन 50 से 55 मिनट तक जो है इसका टाइम होता है। तो बेहतर यही है कि अगर आपके कपड़े ज़्यादा गंदे हैं तो एक दफ़ा आप सर्फ़ डाल के 1 कॉइन डाल लें। ठीक है जी, उसके बाद जब इसका टाइम पूरा हो तो दोबारा कपड़े अंदर ही रहने दें, दोबारा सर्फ़ डाल के दूसरा कॉइन डाल के जो है वो आप इसको फर्दर जो है चला लें। ये देख सकते हैं आप, इस तरह के कैंप लेबर, उसमें इस तरह की कॉइन ऑपरेटिंग जो है वो वाशिंग मशीन्स पड़ी हुई हैं ताकि जो लेबर है वो आके अपने जो है वो कपड़े धो सके। कब दुनिया आ रही है, जा रही है, इस तरीके से जो है सब दोस्त वो हैं वो अपना काम कर रहे हैं। किसी के पास इतना टाइम नहीं होता कि इतना मतलब कि लगातार वाशिंग मशीन के पास खड़े, तो सिर्फ़ एक दफ़ा कॉइन डाल के उसके बाद सर्फ़ वगैरह डाल के इसको छोड़ के चले जाएं। जब आपको पता हो, टाइम देख लें। मैं तकरीबन 5 एक मिनट पहले आके आप जो है वो विज़िट कर सकते हैं कि हमारे जो है वो कपड़े कहाँ तक पहुँच गए हैं। उसके बाद इसको निकाल लें। अब ये देखिए आप, हम जो है वो स्किप कर गए थे वीडियो। अब ये जो है 4 मिनट रह गए हैं और जो पानी है वो निकल रहा है बाहर। ठीक है, इसके बाद जो है वो ये स्पिनर होगा। स्पिनर होने के बाद जब इसका टाइम पूरा होगा, 0-0 होगा, तो उसके बाद ये ऑटोमेटिक जो है वो इसका लॉक जो है वो ओपन हो जाएगा। ये इसका डोर ओपन नहीं होगा, सिर्फ़ और सिर्फ इसका लॉक ओपन होगा। ये आप देख सकते हैं कि अब जो है वो स्पिनर होना स्टार्ट हो गई है। अब ये जो है वो कपड़े तकरीबन 4 एक मिनट तक स्पिनर करेगी। उसके बाद ये स्टॉप होगी, इसका लॉक ओपन होगा। हम इसके हैंडल को खींचेंगे और जो अपने कपड़े हैं वो निकाल के और धूप में डाल देंगे। इसको तकरीबन जो है ना होने के बराबर ही होता है। आप जानते हैं इस बारे में कि जो ज़्यादातर जो है कपड़े स्पिनर होने के बाद खुश्क हो जाते हैं। सिर्फ़ और सिर्फ थोड़ा सा टाइम उनको चाहिए होता है। मैक्सिमम जितनी यूएई में गर्मी पड़ती है, मेरे ख्याल में तो सिर्फ़ और सिर्फ 30 से 35 मिनट, ये मैक्सिमम जो है 45 मिनट के अंदर अंदर आपके कपड़े बिल्कुल रेडी हो जाएंगे। आप जो है उनको दोबारा इस्त्री करके पहन सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं जी, जो स्पिनर हो रही है। ठीक है, इसके अंदर से जितना भी पानी है वो खुद ब खुद ऑटोमेटिक निकल जाएगा। जितनी सर्फ़ है वो ऑटोमेटिक पहले ही निकल गई हुई है। अब ये जो अच्छे तरीके से जो मशीन है वो स्पिनर कर देगी, कपड़े बिल्कुल ज़बरदस्त किस्म के होके जो है वो बाहर निकल आएंगे।
इस तरीके से जो है वो लेबर लाइफ है यूएई में। गर्मी अच्छी खासी होती है, टाइम जो नहीं होता क्योंकि 10 घंटे 12 घंटे ड्यूटी होती है, तो ज़ाहिर सी बात है बंदा हाथ से भी धोए तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। मगर ये इसका एक बेनिफिट है कि आप इसके अंदर सिर्फ़ और सिर्फ 5 मिनट दें, सब कुछ मशीन खुद ब खुद करेगी। आपने आना है, कॉइन डालना है और उसके बाद जो है अपना सर्फ वगैरह डाल के चले जाना है। जब आपका टाइम पूरा होगा आप आएँ, अपने कपड़े निकालें, बाल्टी में रखें और इनको धूप में डाल दें, आपको जो है वो काम ख़त्म हो जाएगा। ये जदीद मशीन हम इसे कह सकते हैं कि जो है टाइम की भी जो है वो बचत है, हर चीज़ जो है इसमें है। आपको कोई किसी किस्म की दिक्कत, कोई परेशानी जो है आप इसको नहीं होगी। अब ये जो है सिर्फ़ और सिर्फ 1 मिनट रह गया है। जो स्पिनर है वो भी तकरीबन बंद हो गया हुआ है। अब इसका जैसे ही टाइम पूरा होगा इसके अंदर से हल्की सी आवाज़ लाक ओपन होने की आएगी, तो हम इसको जाके ओपन कर लेंगे। अब 0-0 हो गया, लाक इसका ओपन हो गया, तो मैं जो हूँ इसको ओपन करके इसमें से अपने कपड़े जो है वो निकाल लूँगा। अगर आपको ये नाज़रीन वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ जो है वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इंशाल्लाह मज़ीद अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए अर्ज़ टीवी को सब्सक्राइब करें। तो अब आप देख सकते हैं मैं जो है इसमें से अपने जो कपड़े मैंने वॉश किए हैं वो निकाल रहा हूँ और निकाल के इनको मैं धूप पर डाल दूँगा मैक्सिमम 30 से 35 मिनट के लिए। उसके बाद हमारे कपड़े बिल्कुल तैयार होंगे। दुआ में याद रखिएगा, अर्ज़ टीवी को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह निगहबान, शुक्रिया।